वंस अगेन वेरी गुड मॉर्निंग, वेलकम टू H9 ऑटोमोटिव। हमारे पास ये होंडा सिटी IV टेक आई थी। गाड़ी के ऊपर हम लोगों ने मेनली जो काम किया हुआ है वो इसके पूरे फ्रंट सस्पेंशन हम लोगों ने रिप्लेस कर दिया है। उसी के साथ पीछे के सस्पेंशन जो है उसको भी हम लोगों ने खोल के अच्छे से उनको क्लीन करके फिर से री इंस्टॉल किए हैं। और गाड़ी के अंदर कोई भी आवाज़ नहीं है। पहले गाड़ी के अंदर काफ़ी ज़्यादा आवाज़ था। इंस्पेक्ट करते टाइम हम लोग ब्रेक पैड्स भी चेक करते हैं। गाड़ी की ब्रेकिंग भी काफ़ी अच्छी खासी है। पेंटिंग करने का भी डिसीजन लिया है। आप जैसे कि स्क्रीन के ऊपर देख सकते हो, यह है फ्रंट का बिफोर का फोटो, ये है रेयर का बिफोर का फोटो और ये है अभी का आफ्टर का फोटो।